अगर आपके बेबी को सर्दी खांसी हो गए हैं तो उस टाइम पे आप उसे क्या क्या नहीं खिला सकते हैं। तो फर्स्ट स्टेप है, आप उसे केला नहीं खिला सकते हैं, आप उसे लौकी नहीं खिला सकते हैं, नारंगी मत दो, खीरा हो गया, संतरा हो गया, रागी हो गया, अमरूद हो गया, आप ये सब चीज़ें बच्चों को मत खिलाइए क्योंकि इसकी तासीर बहुत ज़्यादा ही ठंडी होती है। आप बच्चों को ये चीज़ अवॉइड करते तो आपके बच्चे की बहुत जल्दी सर्दी खांसी ठीक हो सकती है।